लग गए दुनिया का झोल समझते लौड़े लग। सो हाय गाइस, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं अच्छे हो तभी तो यूट्यूब पे घूम रहे हो। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। हम ही बुरे हैं जो यूट्यूब पे आ जाते हैं आप लोग को अपना बूथा दिखाने, आप लोग को एंटरटेन करने, पर कोई नहीं, कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि यहाँ सारे ही ला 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 मर गया मादर, समझ तो गई होगे। एक दिन मर जाएगा कुत्ते की मौत, जग में सब कहेंगे मर गया मादर चोट। ला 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 ला। क्योंकि हम आज की एक चीज़ रखते हैं कि हमारे यहाँ पे एक बहुत ही फेमस चीज़ है जो ना नचे और बड़ा बड़ा कंजर। तो हम लोग भी ये चीज़ रखते हैं कि जो वीडियो को चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर, कमेंट और व्यूज ना दे, वो सबसे बड़ा कंजर। कैसा? खैर, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता क्योंकि सबके अंदर एक छोटा सा कंजर बसा ही होता है। तो ये छोड़े साले का खोपड़ी तोड़ साले। तो हम लोग बात करते हैं कि आज क्या स्पेशल है। तुम लोग पहले कई दिनों से मैं ये भी नोटिस कर रही हूँ कि मेरी वीडियो ट्रेंडिंग पर नहीं जा रही। क्यों नहीं जा रही? बता सकते हो मुझे कि मेरी वीडियोस ट्रेंडिंग पर क्यों नहीं जा रही? नहीं। तुम लोग को वो टर्न ककड़ की तरह फालतू लिरिक्स चाहिए, गाना कांटा लगा हुआ, कम से कम कमेंट करके नीचे बताओ कि तुम लोग देखना क्या चाहते हो, तो मैं उस पर ही वीडियो बनाऊँ। और कोई कमेंट ही नहीं करता और मुझे कोई मौका ही नहीं देता। भाग यहाँ से भूसड़ी की। चलिए ये भी छोड़े, और मैं यही उम्मीद करती हूँ कि ये सब भोंसड़ी वाले आगे मेरी वीडियो देखें। और एक तो मुझे बोलते बोलते चीज़ें भूल जाती हैं कि मैं क्या बोल रही हूँ क्या नहीं। खैर ये भी छोड़िए। तो हम लोग आज वेरी स्पेशल चैलेंज करने वाले हैं। मुझे था कि मैं सुबह करूँगी, लेकिन अब अंधेरा हो गया है तो मैंने सोचा लाइट की मदद से रियाज अली की तरह क्या कहते हैं, वो जब लाइट आती है तो चेहरा उसके सामने आ जाता है, ऐसी ना हालत हो जाए मेरी। लाइट मैंने लगाई हुई है, रोशनी भी आ रही है, मेरी आंखों में पड़ रही है, इसलिए आप देख रहे हैं मेरी आंखें बहुत छोटी छोटी हो गई, स्मॉल स्मॉल। और आज हम लोग जो चैलेंज करने वाले हैं वो है स्नीजिंग चैलेंज। स्नीजिंग चैलेंज, स्नीजिंग चैलेंज, हाँ स्नीजिंग चैलेंज। तो आज हम लोग फेक छींक मारेंगे कि लोगों को, क्योंकि फेक चीज़ें बहुत अच्छी लगती हैं। तो हम लोग क्या करते हैं कि कोई चीज़ लेते हैं सॉफ्ट सी, उसको अपने नाक में घुसाएंगे और नाक से ऊपर ले जाएंगे, ऊपर से कान से बाहर निकाल देंगे। और भी बहुत तरीके हैं इसको बाहर निकालने के। छींक मारनी है तो नेचुरल छींक, इससे ज़्यादा बेहतर नहीं रहेगी। म्यूजिक सही कहा ना मैंने। आप लोग नॉनसेंस मैं गालियाँ दूँ वीडियो में, मैं क्या कह सकते हैं, बुरे बैड वर्ड्स यूज़ करूँ तभी मेरी वीडियो वायरल होगी या उसके बिना ही वायरल हो जाएगी। मैं चाहती हूँ कि मेरी वीडियो पे 1 मिलियन से भी अबव व्यूज़ आए। व्यूज़ दो यार, कमेंट, हाँ कमेंट भी करो ताकि पता चले। फैंस प्लीज, फैंस मुझे जीने दो, मुझे वायरल मत करो फैंस, बाप रे। हाउ आई एम डूइंग। और जो कि तुम लोग नहीं करते, पर मुझे कोई बुरा नहीं लगता क्योंकि किस्मत 2 आ गई है, इसलिए। चलिए ये भी छोड़िए, ये तो बात की बात है। और अब हम अपने चैलेंज की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि हम लोग ऐसी क्या चीज़ें कर सकते हैं कि जिससे हमें छींक आए। क्या है? मुझे ट्रेन की आवाज़ लग रही है। खैर कोई नहीं, हम लोग अपने चैलेंज की तरफ बढ़ते हैं और देखते हैं कि हम लोग क्या करें। तो पहले देखते हैं नेचुरल छींक आती है कि नहीं। अगर मैं अपने नाक में हाथ डालूँ, उंगली डाल दूँ,
पहले मैं अच्छे से रब करो, मसाज कर दो। मुझे लगता है मेरे अंदर नाक के अंदर काफ़ी माल है, जिसकी वजह से मुझे फील हो रहा है ऐसा। अल्लाह माफ करे, बहुत मनुष्य लग रहे हो, मत करो, रहने दो, बहुत बुरे लग रहे हो। तौबा तौबा तौबा, सारा मूड खराब कर दिया। अच्छी तरह से मसाज कर रही हूँ मैं, ऊपर से नीचे, नीचे से ऊपर। और गाइस यहाँ और इस तरफ काफ़ी एलर्जी हो रही है, क्योंकि मुझे सुबह से खारिश हो रही है यहाँ पे। पता नहीं मसला क्या हुआ, पर मैंने डॉक्टर को चेक नहीं करवाना, क्योंकि मुझे व्यूज़ चाहिए। औकात मेरे, जब मुझे व्यूज़ मिलेंगे, जब मेरे पास पैसा आएगा, तो मैं डॉक्टर के पास जाऊँगी। अगर डॉक्टर के पास तब ही जाऊँगी, उससे पहले कतई नहीं जाऊँगी। और चलिए हम लोग किस चीज़ से करें तो मुझे ठीक आए, ये तो मैंने सोचा ही नहीं। अब मुंह देखो एक दूसरे का, और कोई पतली सी चीज़ कोई नाक में घुसाने के लिए, जैसे ऐसे नहीं हो, ओवर एक्टिंग नहीं करना। वाह क्या एक्टिंग कर रहा है। मुझे समझ नहीं आ रही, मैं एक वो नेचुरल प्रोसेस है, नेचुरल प्रोसेस के अलावा भी हाँ आप छेड़ सकते हैं, और आपको छेड़ कर भी वही रिजल्ट मिलेगा, ठीक है। रे तो एल लग गए। अभी हम लोग देखते हैं कि हम लोग क्या ढूंढे और हमें चीज़ मिल जाए। इससे मुझे लगता है मेरा नाक अगर डैमेज ना हुआ तो ये टूथपिक है, टूथपिक के पीछे ऐसे मेरे दांत में गोश्त भी मैंने एक दिन सुबह ब्रश भी नहीं किया था। What the fuck? तो सोचा स्नीजिंग चैलेंज के साथ साथ सस्ते में पड़ रहा है, तो टूथपिक भी कर लूँ। मेरी जुबान भी पक गई, क्योंकि मैंने गर्म ठंडा पिया ना, उसकी वजह से। ये क्या है? मेरी लिपस्टिक इस पे लग चुकी है। चलिए हम अब इसको छोड़ के अपनी चैलेंज की तरफ बढ़ते हैं। चलिए जी, बहुत नाजुक सूरत हाल है। तू सब तो बड़ा जलील है कायनात है। एक और दफा ट्राई करते हैं। कोई मुझे याद कर रहा है, कोई चलो जी आज साफ साफ कहता हूँ, मुझे याद कर रहा है। बाद में करना यार, अभी फिलहाल मैं बिजी हूँ वीडियो में। आखिरी ये है, क्योंकि इससे ज़्यादा मैं नहीं कर सकती। नेचुरल चीज़ नेचुरल होती है और आर्टिफिशियल आर्टिफिशियल होती है। आप सोने का बेशक आर्टिफिशियल नेकलेस भी पहन लें, आपको कोई भाव नहीं देगा। जब आप सोने का पहन के जाओगे या डायमंड का पहन के जाओगे, तो सब लोग आपके गले को देखेंगे और आपका गला सर पर नहीं रहेगा। सही है, चलो छोड़िए। अब तो वो भी बंद हो गया है। वो कह रहा बस कर दे, बीबी मारेगी क्या, बीबी की जान लेगी क्या। चल बोजड़ी के।
तो गाइस ये था हमारा आज का चैलेंज, जो कि मैंने 2-3 चीखें मारी है और मैं एकदम भूत लग रही हूँ। इस टाइम बिजली चली गई। फक यू बिजली। तेरी